भारतिय रेलवे सन 1947 देश में आजादी का जस्न हो रहा था और देश नई उंचयों की और बढ़ने के लिए अपना पहला कदम बढ़ा चुका था इस कड़ी में इंडियन रेलवे कहां पीछे रहने वाला था इस समय भारतिय रेलवे के पास भाब के इंजन यानी स्टीम इंजन की पावर थी और इंडियन रेलवे इन स्टीम इंजनों को हटा कर नए टेकनिकल स्पेसिफिकेशन वाले लोकोमोटिव को अपने यहां लाने क के लिए सोचने लगा जिसका पहला विकल्प था डीजल लोकोमोटिव बाकी दूसरे देशों में डीजल लोकोमोटिव की सुरुआत हो चुकी थी भारती रेलवे ने भी दूसरे देशों से इन डीजल लोकोमोटिव को अपने ट्रैक पर दोडाने के लिए सोचने लगा इंडियन डेलवे में डीजल लोकोमोटिव का आगमन सन 1957 से प्रारम हुआ था जब WDM सीरीज का पहला डीजल लोकोमोटिव WDM-1 इंडिया आया इस लोकोमोटिव को अमेरिका की एलको कमपनी ने बनाया थ और इस तरह सन 1957 से लेकर सन 1959 यानि इस दो साल के अंतराल में कुल 100 लोकोमोटिव इस कमपनी ने बना कर इंडिया को भेजे थे दोस्तों WDM सीरीज में कुल 6 तरह के लोकोमोटिव है जिसमें पहला आपन आज WDM-1 की बात करेंगे उसके बाद में WDM-2 भी है WDM-3 है WDM-4 है WDM-6 और WDM-7 ये सारे WDM की जो सीरीज है वो अपन कवर करेंगे बात कर लेते हैं WDM-1 की तो दोस्तों WDM-1 के कुल 100 लोकोमोटिव हमें एलको कमपनी से मिले थे जो सन 2000 तक ये इंडियन रेलवे को अपनी सेवाएं देते गए और सन 2000 के बाद में इन WDM-1 के सारे लोकोमोटिव को ट्रैक से हटा ले गए विड्रो कर ले गए दोस्तों WDM-1 की एक यूनिट नेशनल रेल म्यूजियम नई दिल्ली में रखी है जिसे हम आज भी देख सकते हैं बात करते हैं WDM-1 के टेकनिकल स्पेसिफिकेशन की तो WDM-1 में एलको कमपनी का 12 सिलेंडर 4 स्टोक डीजल इंजन लगा है जो 1800 HP का पावर वाला था इस लोकोमोटिव को जो मैक्सिमम स्पीड थी वो थी 100 के MPH यानि ये 100 की स्पीड से अपने ट्रेक पर दोड़ सकता था दोस्तों बात करते हैं इसके डिजाइन की तो दोस्तों इसके फ्रंट साइड में एक ही कैब था रियर साइड में कोई कैब नहीं होने की वज़े से जब इसको संटिंग करना रहता था तब इसमें प्रॉब्लम आती थी जिसकी वज़े से इसका मास में प्रोडेक्शन नही लोकोमोटिव नहीं बनाएगे तो ये था दोस्तों WDM1 दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम इंडियन रेलवे के ट्रेक का हीरो यानि WDM2 की बात करेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए तो दोस्तों मिलते हैं इन इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ में आज के लिए इतना ही जैहिन